सुबह से सूरज बोले हेलो मेरे यार, पंखा भी दे रहा आज गरम हवा का प्यार। राइड फ्रिज खोल के देखा तो पानी भी उदास, आइसक्रीम बोली भाई मैं भी हूँ निराश। गर्मी ने मारा मुझे टाइट रे, पसीना निकले दे नाइट रे। कूलर के सामने मैं हीरो बनूं, लाइट गई तो जीरो बनूं दूं। सड़क पे निकला तो चप्पल पिघल गई, मोबाइल की बैटरी भी जल गई। नींबू पानी वाला बना सुपरस्टार, एसी वाले अंकल लगते सरकार। मम्मी बोली बाहर मत जाना, धूप बोले पकोड़ा बनाना। डॉगी भी बैठा फ्रिज के पास, सबको चाहिए ठंडी सांस।